तलु हाय गाइस गुड मॉर्निंग मु उठी जाइए सका देखो के गच नेचुरल व्यू भीतर रोच एवं 2-3 दिन मुझे गाधे सारे आ झीर मोर ऊपर को आसलु तो भल लगुच मु स्नेहा को देखा पलैला दौड़ी हाँ चलते आपण सागर आज डेली रूटीन शेयर करी कौन कर तो चलते अच्छा मु बैक कैमेरा कर देखा आपण मानू डर उठी गलु ना पानी डाल दिले मु तांको डाल दी थांती मु जल्दी होइले जल्दी उठी पड़ी मो तथापि माँ हेरिया जतले उठिले निद पढ़ा सरी गलानी फोटो ना वीडियो करछि देखिबे ना तोर आनिबी तथा पोखरी सफा हो पूरा ना हाँ ये सफा ये मो ब्रेकफास्ट आसी जाइए बड़ा गोलोला पूरी और तरकारी अब टीवी देखी देखी एंजॉय कर चलो तो आगे देखो उठिलु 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 ये गुडली पेट गोटे सुंदर क्यूट पक्षीटा है बढ़िया उठ उठ चपल आउट उठ ये हमारे चिकेन कषा चलती चिकेन को आगे कौन देलु झियो लुण हलदी भजा तेल बिना तेल रे चिकेन को लुण हलदी रे भजा होची आगे ता पानी आगे मरजीव ना ये आमर ये कौ मसला यहाँ अदा रसुण पियाज टमाटो सब दिए मिसा मसला हाँ तापर आलू कटा है भजा है पड़ो तापर पियाज टमाटो तापर किसी मसला मसला पड़ो हाँ आम झील कर कैमेरा आसा चाहूनी कि सी करुच्ची से कैमेरा आसोन तो लाज लगुच तो पुचरी को मुझे देखा स्टेप बाय स्टेप से कौन कर देखिया चलतु हलदी नहीं जाइए हम से हम हलदी भजा है हलदिया लगे लुण जी पकई टे पका हाँ तापर यहाँ कौन पकाचु कह
अरे धनिया पाउडर गोटे स्पून मीट मसला ना चामचटा बक्र हो खाली जीरा पाउडर सेटा लंका कलरटा हाँ माने टिके लंका माने राग भी आसो काश्मीरी मिर्ची बोधे हाँ तो मसला नहीं जाइए ये आमर यहाँ तो कषा मसला थुआई यहाँ भजा चलती आपण मन देखली जमी मसला गुड़ा थोदे मसला तो आम बाहरी गला आम बेसी मसला करूने ना हाँ कारण ऑलरेडी कषा मसला रे पड़ी ना मसला हाँ सिझापी छाड़ी घोड़े सीम करके देखु सीम कर छाड़देले से आस्ते आस्ते ता पानीटा बाहर जीव ना ये तो मसला थुआई चलो जी टीवी देखा सिझी गला मांसटा काढ़ीदबा देखो तेल नदिया है भी तेल बाहर ना चर्बी अंश ना तू तो भल कौच गरम कर सारा हाँ आलूटा भाजी दे आस्ते आस्ते पका पानी थी आलू तो न भाजी भी सीझी जाता भजे हेल्ले भल लगे ना खाई गले लेंबू भी पके आईस गंधटा जीव भारी आईस लगे एटा को भाजी हाँपाई छाड़ा ये फास्ट तेल रे पियाज भजा चलती तापर टमाटो पड़ो पकेला बेले देखी पकौनु ए ना नहीं आउ टे पर हाँ टिके ना भाजी गला पर टेस्ट आसी बाहरी गला मसला पकईदे पकईदे टिके मसला पकई कषीदे कषिला भर आराटा भी पकईदे कषी है तेल बाहरी जाऊ पकेबा घोड़ी पकई दे आगे ना जो मसला नहीं आम पकईदबा ये आलू आ चिकेन थुआई पानी देके ना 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 पानी कषा हो गला तेल बाहरी आसला देखु तापर पानी पकेबू पका हाँ गोले बेसी पानी दबुनी कषा भाया रखा हाँ चिकेन आउटे फुटीगला पर चिकेन देदेवी ठीक है टे घोड़े दबा सीम करचु
चलो मसला कषे पानी दिया सब चिकेन खाइबी हाँ खा देखी घोड़े दे भी सिम करी घोड़े दे हम डाली अच्छी ହେଇଗଲାଣି ତରକାରୀ ଫୁଟୁଛି ହେଇଗଲାଣି ହଁ କେଣ୍ଡା ପୁରାପୁରି ହେଇଗଲାଣି ଆଉ ଟିକେ ଖାଲି ପୁରାପୁରି ହେଇଗଲାଣି ଏବେ ଧନିଆ ପତ୍ର ପଡ଼ିବ तापरे मेथी पत्र टिके बस तापरे इना खाइबा बढ़ा हब मोर लाइक सब्सक्राइब करे को केबे भी भूलिबे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करे तो जमा भी भूलिबेनी स्नेहा कहला केबे भी भूलिबे जमा भूलिबे तो गाइज आम ये बसीगलु खावा समस्ते एकाठी बसचु खावा ये देखो चिकेन केते डेलीशियस देखा जाउछि देखो ये लेंबू भी चकटा होटा चिंगुड़ी माछ पड़े गोटे पोई पड़की आमलेट सेपटे आई खाऊँ डाली भात तो एमती बहुत बढ़िया से कटिगला दिनटा थैंक्स फॉर वाचिंग एंड मत एमती सपोर्ट करू था हाँ आपण मैंने व्यूज दौरान थैंक यू से सपोर्ट करूँ प्लीज़ लाइक भी करंतु थैंक यू जय जगन्नाथ।